बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ फ़ायज़ा शेख, डॉक्टर ऑफ होम्योपैथिक, स्पेशलिस्ट ऑफ स्किन एंड देन हर्बलिस्ट, और आल्सो जो है मैं हेयर ट्रीटमेंट करती हूँ। तो आज मैं आपके लिए एक न्यू टॉपिक लेकर आई हूँ जो बहुत ज़्यादा कॉमन डिजीज़ है, कॉमन सा टॉपिक है। नज़ला, ज़ुकाम, एलर्जी, छींके, कीड़ा, तो ये तमाम चीज़ें जो हैं एलर्जिक राइनाइटिस है। बेसिकली जो फ्लू होता है, एलर्जी होती है, स्नीजिंग जो होती है, रेशा होता है, ये डिफरेंट जो है इसका डिफरेंट जो है कैटेगरी से हैं। बेसिकली लोगों को एलर्जी हो जाती है डिफरेंट थिंग्स से। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल किसी को डस्ट से जो है ना वो एलर्जी हो जाती है, किसी को पॉल्यूशन से जो है वो एलर्जी हो जाती है, किसी को परफ्यूम से होती है, किसी को स्मोकिंग से होती है, किसी को इन्वायरमेंट में जो है ना पार्टिकल्स होते हैं पॉल्यूटेंट, उस वजह से होती है। तो आज मैं आप लोगों के लिए इन तमाम चीज़ों का जो है वो सॉल्यूशन लेके आई हूँ। लेकिन इन तमाम चीज़ों से पता है क्या होता है, जब आपको एलर्जी हो जाती है तो आपको स्नीजिंग छींकें आने लगती है ना, फ्लू हो जाता है, कोल्ड हो जाता है, कफ़ हो जाता है, इससे डिफरेंट बीमारी हो जाती हैं, अस्थमा हो जाता है, एलर्जिक कफ़ हो जाती है ना, सीना जैसे कहते हैं जकड़ जाता है, एक वायरल इन्फेक्शन होता है जो मतलब अगर आपके अंदर हो तो फिर ये दूसरों को भी लग सकता है। तो एज़ अ हर्बलिस्ट भी मैं आपको बताऊंगी और एज़ अ होम्योपैथिक भी मैं इसका सॉल्यूशन आपको बताऊंगी। बेसिकली यहाँ पर जो है मैं आपको यहाँ पे बताऊं कि इन चीज़ों से आपको किस तरह जो है ना, बेसिकली जो लोग वर्किंग करती हैं, वुमेन्स वर्किंग करती हैं, तो डेफिनेटली इन्वायरमेंट से उनको जो है ना एलर्जी हो जाती है, राइनाइटिस हो जाता है, एलर्जिक राइनाइटिस हो जाता है। तो हमें क्या है, इस तरह की कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो यूज़ करनी चाहिए, और मीन्स के अपनी लाइफ में अपना लाइफ स्टाइल चेंज करना चाहिए जिससे आप लोगों को जो है रिलीफ मिले इन चीज़ों से। मीन्स कंटिन्यूसली बाज़ ऐसी ख़वातीन हैं, ऐसे पेशेंट्स हैं जो मेरे पास आते हैं, वो कहते हैं हमें जो है सीज़नल होता है, मतलब सर्दी में भी इस तरह की जो है ना एलर्जी हो जाती है या नज़ला ज़ुकाम हो जाता है जिसकी वजह से सीने में दर्द होता है, पेन होता है। ठीक है, सबसे बड़ी वजूहात क्या होती है, बेसिकली अगर आपके जो है कोई भी एलर्जिक राइनाइटिस हो गया है तो बेसिकली इससे क्या होता है कि बहुत सारे लोगों को ये इन्फेक्शन जो है अटैक करता है स्टमक पे भी। स्टमक की भी प्रॉब्लम हो सकती है जिसमें गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो गई, एसिडिटी का इंक्रीज़ हो जाना हो गया। बिकॉज़ ये सब तमाम चीज़ें इस वजह से होती हैं कि हम इसका कोई सॉल्यूशन नहीं निकालते ना, और एक प्रॉपर जो है वो चीज़ों को यूज़ नहीं करते। तो यहाँ हर्बलिस्ट तरीके से मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे एक कह लें रेमेडी है, नुस्खा है, खसखस। खसखस सबके घरों में होती है, नहीं भी है तो आप क्या कर सकते हैं, इसको ले सकते हैं। ये खसखस हो गई, आप इसको 10 ग्राम ले लें। 10 ग्राम बादाम भी घर में मौजूद है तो ठीक है, वरना आप इसको ले लें 7 बादाम ले लें, और 1 कप या 1.5 कप जो है वो मिल्क ले लें। 1.5 कप आप जो हैं वो दूध का इस्तेमाल करें। यहाँ पे मैं राइट डाउन कर रही हूँ ना, दूध। आपने तमाम तीनों चीज़ों को क्या करना है, बॉयल करना है। आप बॉयल कर लें, तमाम चीज़ों को बॉयल कर लें, बट इतना बॉयल कीजिएगा जब फॉर एग्ज़ाम्पल आपने 1.5 कप लिया है तो 1 कप रह जाए ना। पहले खसखस को, बादाम को कूट लें अच्छी तरीके से, है ना, उसको कूट लें या ग्राइंड कर लें, और फिर उसको दूध में पकाएं, बॉयल कर लें। बॉयल करने के बाद जो है एक जो है आपके पास एक मीन्स लिक्विड शेप में एक अच्छा सा सूदनी सा जो है ना, सूदी सा जो है ना वो एक ड्रिंक सा बन जाएगा, एक मिल्क का फ्लेवर जो है ना थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। तो आपने क्या करना है, जब आपने अगर ये मॉर्निंग में बनाया है तो फिर थोड़ा सा ठंडा होने के बाद हल्का सा नीम, तो आप उसको पी लें। अगर रात में बना सकते हैं रात में पी लें। तो ये चीज़ जो है आपके कफ़ में, आपके स्नीजिंग में, आपकी एलर्जी प्रॉब्लम में, आपके फ्लू में और किसी भी किस्म की जो एलर्जी होगी
तो या कफ होगी तो ये आपकी बीमारी बढ़ेगी नहीं बल्कि उसको कंट्रोल करेगी। तो आप इसको जो है ना इस तरह इसको यूज़ कर लें। अच्छा, सेकंड मैं आपको ये बताती हूँ कि जिन लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है हलक में, मीन्स एक फ्लू जो है ना वो बैठ जाता है, नज़ला, और उसकी वजह से आपका खाने में जो है ना प्रॉब्लम हो रही होती है, तो आपने क्या करना है, ऑयली फ्राई चीज़ों से थोड़ा अवॉइड करना है। आप डेली बेसिस पे क्या करें, उसको नमकीन पानी में सॉल्ट मिला के बॉयल कर लें और उसको 2-3 दफ़ा जो है ना गरारे से जो है वो दिन में आप करें। तो इससे भी जो है आपकी ये चीज़ जो है ना वो बेहतर होने लगेगी। फिर एक थर्ड मैं आपको एक सॉल्यूशन बता देती हूँ, ये आपके पास फर्स्ट जो मैंने आपको बताया। सेकंड ये है कि अदरक और लहसुन बहुत ज़्यादा यूज़फुल और एंटीबायोटिक है जो हर घर में मौजूद होती है, घर का हिस्सा है। तो अदरक और लहसुन का बिल्कुल एक छोटा सा चावल के दाने जैसा पीस, इतना भी नहीं, बहुत छोटे ना दाने की तरह जो है ना आपने डेली बेसिस पे उसको नहार मुँह या तो आप इसको चबा लें या फिर क्या करना है आपने, फिर थोड़ा सा ज़्यादा टुकड़ा बना लें चावल से ज़्यादा, तो आप उसको बॉयल कर लें, दोनों को मिला के बॉयल कर लें और एक कहवा सा बना लें। कहवा बनाने के बाद क्या होगा कि ये कहवा आप जो है ना वो रात में डेली बेसिस पे यूज़ करें। ये एक ऐसे ट्रीटमेंट होते हैं कि एक दिन करने से फ़ायदा नहीं होगा। बेसिकली अगर आपको एक प्रॉपर जो है वो ट्रीटमेंट करना है तो आपको 10 to 15 डेज़ रेगुलर बेसिस पे जो है ना इसको, ये ड्रिंक को, ये कहवा को जो है ना वो पीना पड़ेगा। तो ये सेकंड जो है वो मैंने आपको बताया, अदरक और लहसुन का कहवा बना लें। और थर्ड जो है वो मैं आपको बता रही हूँ एक बहुत ज़्यादा यूज़फुल, ये थर्ड चीज़ पे मैं आपको बता देती हूँ इसका सॉल्यूशन एज अ हर्बलिस्ट के हवाले से। मेथी दाना भी जो है वो सबके घरों में मौजूद होता है। मेथी दाना को आपने क्या करना है, बॉयल करना है। बॉयल कर लें इसको अच्छी तरीके से, इतना बॉयल करना है कि इसका कलर आपको खुद पता चल जाएगा कि कलर आ जाता है ना, पानी का कलर चेंज हो जाता है। तो इसको आपने बॉयल करना है, बॉयल कर लें और इसके अंदर 1 टेबल स्पून शहद मिला लें। शहद मिलाकर आप इसको जो है या तो मॉर्निंग में ले लें या फिर इवनिंग में ले लें। ये कहवा शहद मिलाकर ये भी आपने जो है ना नीम गर्म कहवा बना के जो है 10 या 20 डेज़ तक यूज़ करना है। यहाँ पे मैं डेज़ भी मेंशन कर रही हूँ। 10 to 20 डेज़ तक आपने इसको क्या करना है, वो लेना है, ताकि ये आपकी जो प्रॉब्लम है ना थोड़ी जड़ से ख़त्म हो जाए। तो इन तमाम चीज़ों की जो है ना एक प्रॉब्लम एक जड़ से ख़त्म हो जाए ना, तो ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। अच्छा जी, अब मैं आती हूँ होम्योपैथी की तरफ। तो यहाँ पर एक मैं आपको मेडिसिन बता रही हूँ, इन्फ्यूज़ा, ठीक है। इन्फ्यूज़ा मैं यहाँ पे आपको राइट डाउन भी कर देती हूँ, बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव और यूज़फुल है। इन्फ्यूज़ा सिरप होता है ना, यहाँ पे मैं इसकी स्पेलिंग राइट डाउन कर रही हूँ। इन्फ्यूज़ा ये बेस्ट जो है ना, बेस्ट मेडिसिन, बेस्ट सिरप कह लें। यहाँ पे मैं राइट कर रही हूँ, बेस्ट सिरप है अगेंस्ट फ्लू। जिसको फ्लू हो जाता है, कोल्ड फ्लू हो जाता है, वार्म फ्लू हो जाता है, तो ये अगेंस्ट जो है ना काम करता है, इफ़ेक्टिव होता है फॉर आपके कफ़ के लिए, वायरल इन्फेक्शन के लिए जो कि हो गया। तो ये अगेंस्ट फ्लू है सिरप, बहुत ज़्यादा जो है ये मीन्स यूज़फुल है, इफ़ेक्टिव है, और इसको आपने क्या करना है, वो डेली बेसिस पे इसको यूज़ करना है। तो यहाँ पे मैंने आज आपको जो है एलर्जी की, नज़ला ज़ुकाम की, स्नीजिंग की, जो कि मीन्स के कॉमन डिजीज़ है, बच्चों में भी हो जाती है, बड़ी ख़वातीन में भी हो जाती है, जेंट्स में भी स्पेशली हो जाती है, या मौसम सीज़न चेंज होने से भी जो हो जाता है, या एलर्जी राइनाइटिस ऐसी प्रॉब्लम है जो हमें अक्सर परफ्यूम से हो जाती है, पॉल्यूशन से हो जाती है, डस्ट से हो जाती है, और वो लोग जो स्मोकिंग कर रहे होते हैं या फिर स्टीम ज़्यादा चूल्हे के करीब रहते हैं, मतलब धुएँ से भी हो जाती है ना। तो ये तमाम चीज़ों के लिए आपने, और इससे पता है क्या होता है कि आपको क्या हो रहा होता है कि
इससे एलर्जी तो होती है, आपको तकलीफ़ देह होती है ना, स्वेलिंग हो जाती है, आपकी रिएक्शन होता है, कभी कभी इचिंग भी हो रही होती है। तो ये ब्रोंकियल एजिटेशन, इन तमाम चीज़ों पे आपके जो साइनस खान सांस की नाली है, खाने की नाली है, इन चीज़ों में, सीने पे, इन तमाम चीज़ों पे जो है ना बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है। तो ये चीज़ें जो मैंने आज आपको बताई हैं, इसको आपने यूज़ करना है और मुझे ज़रूर बताइएगा। मैंने आपको एज़ अ होम्योपैथिक भी आपको एक दवा बता दी है, देन आपको जो है हर्बलिस्ट भी आपको बता दी है। और जिसको डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट करना है, अगर कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी डिज़ीज़ हो, उसके हवाले से मेरे अपने सिरप्स होते हैं, क्रीम्स होती हैं, जेल्स होती हैं। देन जो है अकॉर्डिंग टू डिज़ीज़ के मुताबिक मैं मेडिसिन्स को, ड्रॉप्स को रिकमेंड करती हूँ। स्पेशली स्किन ट्रीटमेंट, जिसमें आपके पिगमेंटेशंस हो गए, फ्रिकल्स हो गए, आपकी डबल टोन स्किन हो गई, देन जो है डार्क सर्किल हो गए, मोल्स हो गए। तो स्किन की तमाम प्रॉब्लम्स के लिए आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। हेयर्स ट्रीटमेंट के लिए स्पेशली मेरे पास बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं जिनको एलोपेशिया का जो है ना डिजीज़ हो रही होती है, गंजपन हो जाता है, बाल्डनेस हो जाती है और बाल झड़ रहे होते हैं, डैंड्रफ हो जाती है, बाल दो मुँह के हो जाते हैं। तो बाल मतलब जो हैं डैंड्रफ ड्राई बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो ये तमाम चीज़ें आप जो हैं वो मुझसे पूछ सकते हैं। और डिफरेंट जो डिज़ीज़ स्पेशली ख़वातीन में, लड़कियों में और डिफरेंट लोगों में होती हैं, तो तमाम चीज़ों के हवाले से जो है आप मुझसे डायरेक्ट कांटेक्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैं अपना नंबर राइट डाउन कर देती हूँ आपको, स्क्रीन पे आप देख लीजिए। कांटेक्ट करने के लिए आप मुझसे कांटेक्ट कर लीजिएगा। मैं आपको इसका सॉल्यूशन विद मेडिसिन जो है वो आपको रिकमेंड कर दूँगी। 03361 8 07066, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे, समझ में आए तो आप कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा मुझे, और मेरा चैनल लाइक भी कर लें, सब्सक्राइब भी कर लें। अल्लाह हाफ़िज़।